अल्लाहुल्अज़ीम हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह वहदहु ला शरीक दी जात वास्ते बेशमार अनगिनत ला तादाद दरुदो सलाम इमामुल अंबिया इमाम कायनात सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही वसल्लम दी जाते ग्रामित अल्लाह ताला दा बेहद शुक्र है जिस मालक ने सानू अपने घर दे अंदर आवन दी हिम्मत और तौफीक अता फरमाई। दुआ है कि अल्लाह पाक साडा इत्थे आना बैठना सुनना सुनाना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल फरमाए और जरिए निजात दा सबब बनाए। एक छोटा जा मकाम तुहाडे सामने तलावत कीता है। अल्लाह दे हुजूर दुआ है कि अल्लाह ताला हक और सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक दी तौफीक और रहमत दे नाल नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अहादीस दी रोशनी अंदर चंद ऐसे खुश नसीब लोग जिन्हां दे उते अल्लाह पाक दे फरिश्ते दरूद भेजदे ने, जिन्हां वास्ते अल्लाह पाक दे फरिश्ते अल्लाह दे कोलों दुआ करदे ने इल्तजा करदे ने, इन्हां दे मुतल्लक कि उह कौन लोग ने जिन्हां विचों सब तो अजीम शख्सियत सब तो आला शख्सियत सब तो बेहतर अरफा सब तो बुलंद मुकाम रखने वाली शख्सियत जिसका नामे नामी इसमे गिरामी सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम दी जात खास है कि अल्लाह पाक ने आप नू अपना आखिरी नबी बनाया है। अल्लाह पाक ने बकायदा हुक्म दिता है कि मैं खुद रब्बुल आलमीन अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद भेजना सलाम भेजना और मेरे फरिश्ते ये भी मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ते दरूदो सलाम भेजते ने। और अगे अल्लाह पाक ने पाबंद किया कि ऐ ईमान वालो तुसी भी मेरे नबी ते दरूद भेजो। दरूदो सलाम मेरे पैगंबर ते भेजो। आप दी जात ते खास है। कुछ लोग और भी ऐसे मौजूद ने कि जिन्हां ते अल्लाह ताला दे फरिश्ते दरूद भेजते ने सलामती की दुआ करते ने मगफरत और बख्शिश की दुआ करते ने। ओ कौन लोग ने? सब तो पहले प्यारे नबी अलैहिस्सलाम दे मुतल्लक और फिर आप दी अहादीस दी रोशनी अंदर उन्हां लोगां दा जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान मजीद दे अंदर इरशाद फरमाया और आप अलैहिस्सलाम दी जात वास्ते हुक्म दिता है और नबी अलैहिस्सलाम दे मुकाम नूं मर्तबे नूं बुलंद करके इरशाद फरमाया। की फरमाया अल्लाह पाक ने कुरान मजीद के अंदर? अल्लाह पाक ने ऐलान किया
إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ اللہ پاک فرمان دینے بے شک اللہ اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ وَمَلَائِكَتَهُ اور اللہ پاک دے فرشتے يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ فرمایا میں اور میرے فرشتے نبی پاک علیہ السلام تے اسی درود بیجنے آم نبی پاک دی ذات خاص آپ نو اللہ پاک نے بڑا مقام بلندہ تا کیتا اے آپ دی عزت آپ دا مقام آپ دی حرمت آپ دی عزت اللہ پاک نے پیارے نبی علیہ السلام نو سب تو زیادہ ساری کائنات دے لوگاں وچوں سب تو زیادہ فضیلت دیتی اے کیونکہ آخری نبی نے فرمایا کہ میں رب العالمین اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ بے شک میں تے میرے فرشتے اللہ احکام الحاکمین رب العالمین تے نال فرمایا میرے فرشتے بھی يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ اسی درود بھیجنے ہاں اپنے نبی تے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ پاک بھی درود بھیج دے تے اللہ دے فرشتے بھی اگے اللہ پاک نے حکم کی دیتا ہے یا ایوہ اللذین آمنو صلو علیہ وسلمو تسلیما اللہ پاک نے پھر مومنانو بھی حکم دیتا ہے اے مومنو تسی بھی میرے پیغمبر علیہ السلام تے درود و سلام پیجیا کرو تسی بھی پیجو جیڑا نبی پاک علیہ السلام تے درود نہیں پیجدا او بخیل اور کنجوس او بخیل کنجوس ہے جیڑا نبی پاک دے درود پیج دے اللہ پاک جیڑا بندہ نبی پاک تے ایک مرتبہ درود پڑھ دائے اللہ اس بندے دے دس گناہ مٹا دیندہ ہے اللہ دس نیکیاں عطا کر کے دس درجے بلند بھی کر دیندہ ہے یہ تے ذات خاص ہوئی اگے نبی پاک علیہ السلام نے نبوت والی زبان تو ارشاد فرمایا او کیڑے خوش نصیب کیڑے اعلیٰ بندے نے کہ جنہ دا عمل اللہ پاک دے سامنے پیش کیتا جاندہ ہے او کیڑا عمل کر دینے جس عمل دی بناو تے اللہ پاک دے فرشتے اینا بندیاں اتے بھی درود بیج دینے اینا لوگاں تے پھر اللہ دے فرشتے درود و سلام پہ دینے خیر و برکات اور مغفرت دی دعا کر دینے اونا دیویچوں ایک کو بندائی نبی پاک علیہ السلام دی ابن ماجہ دے اندر حدیث نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جدوں کوئی بندہ عشاء دی نماز پڑھ لین دے بعد عشاء دی نماز تو فارغ ہویا ہے اللہ دے پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے عشاء دی نماز تو بعد فارغ ہو کے باوضوئی سو جاندہ ہے اس بندے دے متعلق نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک دے فرشتے اللہ کو لو دعا کر دینے اللہم اغفر لہو اللہم ارحم اے اللہ اللہ فرما دینے اے میرے فرشتوں کی گلے آن دینے اللہ سونے اسی تیرے کو لو دعا کرنے اس بندے واسطے اسی دعا کرنے جڑا رات نو اپنے بستر دے اتے لیٹے ہے جڑا رات نو اپنے بستر دے اتے ستائے با وضوعوں کے ستائے تے نبی پاک علیہ السلام نے کی فرمایا ابن ماجہ دے اندر آپ فرمان دینے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمان دینے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جیڑا بندہ حالت طہارت اندر پکیزگی دی حالت اندر اپنے بستر تے جا کے لیٹ جاندہ ہے تے جیڑا بندہ بستر تے جائے اس بستر تے جا کے کی پڑھنا چاہید ہے اللہ دے پیارے نبی علیہ السلام نے ہر جگہ تے ہر مقام تے ہر موڑ تے اپنی سنت دا دسے ہے ہر جگہ تے نبی پاک نے جو حکم دیتا ہے او کرانگے تے ساڑے لی باعث رحمت ہوئے گا جے عمل کرانگے پیارے نبی علیہ السلام آپ نے سانو جو سمجھایا تربیت کیتی ہے
जे असी अमल करके विखावांगे अल्लाह पाक दियां रहमतां उतरनगियां, अल्लाह दी तरफों बरकतां नाज़िल होणगियां, अल्लाह अपने फजलो करम अता करेगा। किस तरह अल्लाह फजलो करम अता करदा है, इंसान इंसान है अल्लाह दा बन जाए ते अल्लाह कोलो डरन वाला बन जाए, नबी पाक दे तरीके नूं अपना लवे ते अल्लाह दे फरिश्ते भी इस बंदे लई दुआवां करन लग पैणगे। ए बंदा आके अपने बिस्तर ते लेटन लगा, नबी पाक अलैहि सलाम ने लेटन दा तरीका की दस्या है, जदों तुसी अपने बिस्तर ते आओ, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया सौन दा इरादा करो। नबी पाक अलैहि सलाम की फरमांदे ने, तुसी अपनी जबान तो एक दुआ पढ़िया करो, अल्लाहुम्मा बिस्मिका आमूत व आहिया, ये दुआ पढ़िया करो ते अपना सज्जा हाथ अपने रुखसार ते रखते ते बैतुल्ला दी तरफ काबे दी तरफ खाना काबा दी तरफ अपना चेहरा फेर लवो, सज्जा हाथ अपनी सज्जी दाएं जिहड़ी तुहाडे रुखसार है इंदे अपने मुँह ते रख लवो ते सज्जे पासे नूं लेट जाओ ते दुआ पढ़ के लेटो, अल्लाहुम्मा बिस्मिका आमूत व आहिया। इंदा की मतलब है, अल्लाह पाक दे नाम तो शुरू करके की कह रहा है, आमूत व आहिया, अल्लाह मैं सौन लगा तू ही मेरी मौत दा मालक है ते तू ही मैनू जिंदा करना है, अल्लाह मार के भी जिंदा करन ते तू कादर है। ये बंदा सुता पिया, नींद मौत दी भैन क्यों है, जदों बंदा सुता है ते नहीं सुन सकदा, जदों बंदा सुता है ते वेख नहीं सकदा, सुता बंदा टुर नहीं सकदा, सुता बंदा सुन नहीं सकदा ना वेख सकदा है, इनू कोई आवाज़ मारे सुन नहीं सकदा, उन्ना चिर नहीं सुन सकदा जिन्ना चिर अल्लाह अहकामुल हाकिमी ना सुनाए। ये सुता पिया, इनू कोई पता नहीं अपने बिस्तर ते लेटे नू, ये दुआ पढ़ी है ते हुण सौ गया, अल्लाह दी हिफाजत दे अंदर ए सौ गया, वेख भी नहीं सकदा सुन भी नहीं सकदा, इनू कोई पता नहीं जिस बिस्तर ते मैं लेटिया इस बिस्तर ते सापे या ठुआ आ गया, कीड़ियाँ मकौड़ियाँ कोई ऐसा चीज़ा नुकसान देने वाली, सुते पैनू नज़र कोई नहीं आया, सौन तो पहले दुआ पढ़िए, रात नू सौन लग्या ऐतल कुर्सी पढ़े, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतौ वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ौ इंदहु इल्ला बि इज़्निही यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतूना बिशैइम मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। जिहड़ा बंदा ऐतल कुर्सी पढ़ के फूक ते सौ जांदा है, अल्लाह इस बंदे दी हिफाजत करन लग पैंदा है। ऐतल कुर्सी पढ़न वाले बंदे दा चोर नुकसान नहीं करते, लेटिया बिस्तर ते इशा दी नमाज़ मस्जिद अंदर पढ़िए, इशा दी नमाज़ पढ़ते तहारत दी हालत पकीजगी दी हालत अंदर अपने बिस्तर ते आके लेटिया दुआ पढ़िए, अल्लाहुम्मा बिस्मिका आमूत व आहिया, ते सज्जा हाथ अपने रुखसार ते रख लिया, बैतुल्ला दी तरफ अपना चेहरा फेर लिया, करवट उधर नूं मोड़ लईए। ये बंदा अपने बिस्तर उत्ते लेटिया ते सौ गया, ये सौ गया ते इस दुआ पढ़न की वजह तो इंदी तहारत की हालत दे नाल सौन की वजह तो अल्लाह पाक ने एक फरिश्ता भेज दिता है, ये फरिश्ता इंदे कोल आके खड़ा हो गया, ये फरिश्ता तशरीफ ले आया ते अल्लाह दे कोलों दुआ करदा, किन्ना चिर दुआ करदा, जिन्ना चिर ये बंदा बेदार नहीं हो जाता जाग नहीं जाता, जिन्ना चिर सुता रहा
अल्लाह का फरिश्ता दुआ करता है, एक फरिश्ता रात इस बंदे दे नाल बसर करता है। तो जो बंदा करवट बदलता है, बेदार होंदा है, जागता है, जो बंदे नू थोड़ी जी जाग आती है, ये पासा पलटता है, करवट बदलता है, अल्लाह का फरिश्ता अल्लाह दे कोलों दुआ करके कह रहा है, अल्लाहुम्मा गफिर लहू अल्लाहुम्मा रहमहू। ऐ मेरे अल्लाह, मैं तेरा फरिश्ता ऐस तेरे बंदे लिए दुआ करना जेड़ा पकीजगी दी हालत अंदर वुजू करके सुता है। अल्लाह इस बंदे नू अल्लाहुम्मा गफिर लहू इनू बख्श दे, माफ़ कर दे, अल्लाहुम्मा रहमहू। ऐ मेरे अल्लाह, तेरा फरिश्ता इस बंदे दे हक अंदर दुआ करता है, अल्लाह इंदे ते रहम फरमा दे। जे गाला कड़दा कड़दा बंदा सौ जाए, बगैर वुजू ही सौ जाए, इंदे ते अल्लाह दे फरिश्ते नहीं, शैतान आएगा, शैतान इंदे ते पहरा देगा। सुबह दे वक्त शैतान इनू जागन भी नहीं देगा। ये बंदा सुता है, दुआवां पढ़ के सुता है, हालत वुजू अंदर तहारत की हालत अंदर सौ गया है। तो दूसरी रवायत मुस्लिम अंदर प्यारे नबी पाक अलैह सलाम ने फरमाया, पहला बंदा दे ओए जड़ा रात नू सौन लग्या पकीजगी की हालत अंदर सौंदा है, अल्लाह का फरिश्ता सारी रात इनके कोल खड़ा रहिंदा है। ये जदों पासा पलटदा है, फरिश्ता अल्लाह कोलों दुआवां करदा है, अल्लाहुम्मा गफिरला अल्लाहुम्मा रहम, अल्लाह नू बख्श भी दे, तेंदे ते रहमत भी कर दे, अल्लाह इंदे ते अपने फजलो करम भी कर दे। ये फरिश्ता इंदे वास्ते दुआवां करदा, इंदे ते दरूद पढ़दा, दरूद दा माना ये हुंदा दूसरे लिए दुआ करना, दुआवां कर रहा है, अल्लाह इनू बख्श दे, इंदे ते रहम फरमा दे। अल्लाह दे प्यारे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, दूसरा कौन बंदा है? ये हदीस नबी पाक दी मुस्लिम अंदर, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, जदों अजान हो जाती है तो बंदा घरों वुजू करके तुर पैंदा है, ये हालत वुजू अंदर बावुजू हो के मस्जिद के अंदर आ जाता है। मस्जिद च दाखिल हो गया, इन्हें अजान सुनी फौरन ही तुर पिया, या अजान तो पहले ही मस्जिद के अंदर आ गया, इन्हें वुजू किया, मस्जिद के अंदर बैठा है इस इंतजार अंदर कि नमाज का वक्त होएगा, इमाम मुसल्ले ते आएगा, मैं उनके पीछे जमात नाल नमाज अदा करांगा। प्यारे नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, जेड़ा बंदा मस्जिद अंदर जदों तक वुजू की हालत अंदर बैठा रहिंदा है नमाज के इंतजार अंदर, आप अलैहि सलाम ने फरमाया, वो पहली बात इंजी है कि जिवें उदों दा नमाज पढ़ी जा रहा है, वुजू करके जमात का इंतजार कर रहा नमाज का, ये बैठा है मस्जिद के मुसल्ले और साफ ते। नबी बाग ने नबूवत वाली जबान तो फरमाया, ए इंजीए जिमें हालते नमाज अंदर जदों दा मसीते दाखल होया उदों दी नमाज पढ़ी जा रहा है, हालांकि फारग बैठा है, चुप करके बैठा है, नमाज दा इंतजार करता बैठा है। अल्लाह फरमाते ने दे बैठन भी मैं इबादत बना देंगा, अल्लाह दे खजाने अंदर केड़ी कमी है, उन्दे कोले ते कमी नहीं, ये बैठा इंतजार कर रहा अल्लाह दा, तेरे नामा माल दे अंदर ये बात लिखी जा रही है कि तू फारग बैठा नहीं, बल्कि उदों दा तेनू इन्ना अजर मिलता पा जिवें तू नमाज ही पढ़ी जाना है। ते दूसरी बात, इस वुजू करके नमाज का इंतजार करन दा फायदा, नबी पाक अलैह सलाम ने फरमाया, आपने जमा दा सीगा बोलिया, फरमाते ने फिर इंदे वास्ते अल्लाह दे फरिश्ते इस बंदे वास्ते जेड़ा नमाज का इंतजार करता बैठा है, इंदे वास्ते अल्लाह दे फरिश्ते दुआ करते ने, फरिश्ता नहीं बल्कि फरिश्ते, और वो अल्लाह जानता किन्ने फरिश्ते होणगे, एक दो चार सौ पांच हज़ार जितने भी अल्लाह नू मंजूर, वो अल्लाह नू पता है किन्ने फरिश्ते इंदे लई दुआ करते ने। इस बंदे लई दुआ करके कह रहे ने, अल्लाहुम्मा गफिर लहू अल्लाहुम्मा रहम, अल्लाह दे फरिश्ते इस बंदे ते दरूद भेज रहे ने, अल्लाह नमाज दा इंतजार करता बैठा वुजू दी हालत अंदर, अल्लाह सी तेरे फरिश्ते तेरे कोलो इंदे वास्ते दुआवां करने नू बख्श दे, तेंदे ते रहम फरमा दे। जे अजान सुन के जान बुझ के बंदा घर बैठा ही रवे, उन्हें अपनी नेकी के अंदर नुकसान किया,
ये अपना नुकसान इन्हां फरिश्तियां दी दुआ तो महरूम होया, इन्हां फरिश्तियां दी दुआ दा मुस्तहक नहीं बनया। नबी पाक आला सलाम ने फरमाया इस बंदे ते अल्लाह दे फरिश्ते आंदे ने अल्लाह इस बंदे नू मुआफ कर दे, ऐ मेरे अल्लाह फरिश्ते आंदे ने अल्लाह इस ते रहम भी फरमा दे, रहमत नाजल कर दे। अल्लाह कोलों फसलो फसलो रहमत दियां दुआवां फरिश्ते करदे ने, खैरो बरकत दियां दुआवां करदे ने। ते उहनां दे विचों तीसरा बंदा कौन है? इब्ने खुज़ैमा अंदर नबी पाक दी हदीस है, नबी पाक आला सलाम दे सहाबी सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमांदे ने, नबी पाक आला सलाम ने फरमाया इन्नत दुआ आला यो रद्दु बैनल आज़ानी वल इकामती फदऊ। नबी पाक ने नबूवत वाली ज़बान तो इरशाद फरमाया, फरमाया बिला शको शुबा इस बात अंदर कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं, जदों अजान हो जाती है अजान तो लैके अकामत दे दरम्यान जेड़ा वक्त है, नबी पाक ने फरमाया आया उदो तुसी दुआ करो अल्लाह रद्द नहीं करता। गप्पा ना मारो मस्जिद दे अंदर आके, किसी का गिला और शिकवा ना करो, किसी ते इल्जाम, किसी ते बोहतान, किसी की गीबत और चुगली नहीं। अजान सुनी मस्जिद दे अंदर तुसी आके बह जाओ, सुनता पढ़ो मस्जिद दे अंदर बैठ जाओ। फरमाया ए इन्हां नमाजियां वास्ते एडा कीमती वक्त है, नबी पाक आला सलाम ने फरमाया इन्नत दुआ आला यो रद्दु बैनल आज़ान वल इकामती फदउ। फरमाया अजान ते अकामत दे दरम्यान जेड़ा वक्त है ये दुआ दा वक्त है, अल्लाह कोलो अपना दामन फैलाया करो, अल्लाह दे सामने इल्तजा करया करो, अल्लाह तो दुआवां करया करो। अल्लाह इस दरम्यान अंदर जिहड़ी दुआ करदे जे रद्द नहीं करदा बल्कि कबूल फरमा लैंदा। ते सानू ते मौका मिलता ही नहीं, पहली बात ऐसा करो आना ही लेट है, जे वक्त नाल आ भी गया ते मस्जिद दे अंदर सानू सकून नाल बैठना नसीब नहीं हुंदा, किसी की चुगली ते किसी की गीबत, किसी ते बोहतान ते किसी ते इल्जाम, किसी नू गाली, किसी का गिला, किसी का शिकवा, ये नबी पाक की सुन्नत के खिलाफ अमल है। आपने फरमाया इस दरम्यान अंदर तुसी दुआ करया करो, अजान ते अकामत के दरम्यान दुआ करो, अल्लाह तुहाडी दुआ नू मुस्तरद नहीं करेगा बल्कि अल्लाह पाक इस वक्त की कीती गई दुआ नू कबूल फरमा लैंदा है। ये दुआवां की कबूलीयत का वक्त है। प्यारे नबी अल्लाह सलाम ने फरमाया इत्थे आके तुसी दुआवां करया करो, गल्लां ना करया करो। वैसे भी साढ़े ते मस्जिद का हक है कि अल्लाह के घर के अंदर आके बैठना चाहिए सुकून नाल, यही तो एक इतमान की जगह है जिथे आके सुकून मुयसर हुंदा है, यही तो अल्लाह की जमीन ते सब तो बेहतर और अफजल जगह है जिहड़ी मस्जिद है। जदों मस्जिद दे अंदर बंदा बैठ जाता है इंजे जिमें जन्नत की क्यारी दे अंदर बैठा है, ये कोई मामूली जगह नहीं, ये किसी का गिला शिकवा करन वाली जगह नहीं, ये मस्जिद है अल्लाह का घर है ते जन्नत दियां क्यारियां विचों क्यारी है, ये पाक जगह है। जिहड़ा बंदा मस्जिद दे अंदर बैठा है इंज जिवें जन्नत दी क्यारी अंदर, ते जन्नत अंदर जिस बंदे ने जाना है गिला करन वाला, शिकवा करन वाला, गीबत करन वाले बंदे ते अल्लाह दी जन्नत हराम है। जिहड़ा मस्जिद दे अंदर बैठ के गीबत कर लिया है ये ना समझे कि मैं नमाज पढ़ी है, नबी पाक दा फरमान गलत नहीं हो सकता। आप फरमाते ने जिहड़ा गीबत वाला चुगलखोर आदमी हरगिज जन्नत अंदर नहीं जा सकता। इन्हें ते नमाज आके पढ़िए, एक वद्दा पौना घंटा जान तो पहले आ गया ते उदों दा किसी नाल किसी ना किसी की गीबत कर लिया, नमाज जमात नाल पढ़ के चला गया। नबी पाक ने गीबत तो मना किया, चुगली तो मना किया, इन्हें नमाज भी पढ़ लीए, वुजू भी किया, गीबत भी कीती है ते नमाज भी पढ़ीए, गीबत भी मस्जिद के अंदर बह के, गीबत भी जन्नत की क्यारी ते टुकड़े अंदर बैठ के कीती है, कैसा इंदा ईमान ते कैसा इंदा किरदार है। इन्हें की नबी पाक अलैहि सलाम दे फरमान का मुल पाया, इन्हें की अपना ईमान किरदार पेश किया नबी पाक दी
हदीस के खिलाफ इन्हें मस्जिद अंदर अल्लाह के घर के अंदर आके अल्लाह के कोलो डर के इत्थे भी नबी पाक की हदीस के खिलाफ अमल किया। डरिया नहीं चाहिदा सी अल्लाह तो डरदा क्योंकि उनके घर में बैठा है, उनके घर में बह के किसी को मुआफ नहीं किया। ते बार बाजार दी इंदी जो कफीयत होएगी पता नहीं कैसा गलीज अमल होएगा। इस वास्ते नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मस्जिद अंदर आके बैठिया करो, सुकून नाल बैठिया करो, आपस अंदर फजूल गल ना करया करो, फजूल ना बोलिया करो। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फजूल गल नूं भी पसंद नहीं किया, नबी पाक ने फजूल खर्ची नूं भी पसंद नहीं किया, बल्कि नबी पाक फरमाते ने जिहड़ी चीज़ फजूल है नबी पाक ने फरमाया फजूल खर्ची करने वाला साढ़े विचों नहीं, नबी दे मन नाला नहीं जड़ा फजूल खर्ची करे। फजूल खर्ची तो मुराद सिर्फ एक ही नहीं कि रुपया पैसा, फजूल खर्ची तो मुराद बड़िया चीजा ने। अपने वक्त नू जाया ना करे, अपनी गल नू जाया ना करे, जचे तुले अल्फाज अंदर गुफ्तगू करे, संजीदा ते उम्दा ते तैयब ते पाक गुफ्तगू करे, गल ओ करे जड़ी अच्छी बात होए, जिंदे अंदर भलाई दा हुक्म होए। अगर नहीं आंदी खामोश हो जाए, इंदा फजूल बोलना भी फजूल खर्चिए। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया दुआवां करया करो, मस्जिद दे अंदर आके अजान तो बाद जमात तो पहले दुआ करया करो, अजान और अकामत दे दरम्यान एडा कीमती वक्त है। फरमाया जेड़ा उदों दुआ करेगा अल्लाह अपनी बारगाह दे अंदर कबूल फरमा लवेगा। ते चौथी बात नबी पाक अलैहि सलाम दी इबने माजा दे अंदर हदीस है, नबी पाक दे सहाबी सैयदना बरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमांदे ने, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया एक ते पहले आया मस्जिद दे अंदर आके बैठ गया, वुजू दी हालत अंदर नमाज दा इंतज़ार कीता, इंदे वास्ते अल्लाह दे फरिश्तियां ने दुआवां कीतियां ने, फिर उस दरम्यान अंदर अकामो तो पहले दुआ कीती है, अल्लाह ने दी उह दुआ भी कबूल फरमा ली है। ते तीसरा इस बंदे नूं की मुकाम मिलन लगा है, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया इन अल्लाह व मलाइकाता हो यो सल्लूना अलस सफ़िल अव्वल। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया बिला शको शुबा इस मामले अंदर, इस बात अंदर शक है ही नहीं, इस मामले अंदर शक शुबा नहीं। नबी पाक फरमाते ने अल्लाह पाक और इस दे फरिश्ते जेड़े लोग पहली सफ दे अंदर आके बैठे ने इन्हां ते दरूद भेजदे ने, पिछे कले अल्लाह दे फरिश्ते ते अगली साफ दे अंदर बैठन वाले दा मुकाम, जिस साफ दे अंदर सानू खड़िया हों तो तकलीफ हुंदी है, बल्कि नबी पाक अलैहि सलाम दे सहाबा नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया अगर तुहानू पहली साफ दे सवाब दा पता चल जाए, आपने फरमाया तुहानू रेड़ के क्यों ना आना पवे, आओ पहली साफ दे सवाब दा पता चल जाए। अगर तुसी लेट आए जे ते आपस दे अंदर कुरा अंदाजी करो कि मेरा नंबर अगली साफ दे अंदर होवे। असी पिछलियां सफां दे अंदर नबी पाक ने अगलियां सफां दे अंदर आन दा हुक्म दिता है, आप फरमांदे ने जिहड़ा बंदा पहली सफ दे अंदर आ जांदा है इन अल्लाह व मलाइकातहु युसल्लूना अलल अलसफिल अव्वल, फरमाया अल्लाह पाक भी ते अल्लाह दे फरिश्ते भी पहली सफ दे अंदर खड़े होण वाले लोगों ते दरूद भेजदे ने। ते अल्लाह दा दरूद भेजना अल्लाह की तरफों सलामतियां रहमतां बरकतां नाजल हुंदियां ने, पहली साफ वाले लोगों ते अल्लाह भी दरूद भेजदा ते अल्लाह दे फरिश्ते भी दरूद पढ़ते ने। ते नबी पाक अलैहि सलाम ने चौथी पंजवीं बात अंदर इशार फरमाया सुनने अबी दाऊद दे अंदर हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने हज़रत उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया इन अल्लाह व मलाइकातहु युसल्लू
ना आला मयाम निसफूफ। आप फरमाते ने नबी पाक ने फरमाया इतने पहली सफ वालियां ते अल्लाह दे फरिश्ते ने दुआवां कीतियां। अल्लाह पाक ने दरूद भेजिया फरिश्तियां दुआवां कीतियां। हुण इन्हां पहली सफ वाले लोगों के विचों और भी खास लोग ने, वो किहड़े खास लोग ने? इन्नल्लाह व मलाइकातहु, अल्लाह पाक दे उस दे फरिश्ते युसल्लूना दरूद भेजदे ने किन्ना ते आला मयाम निसफूफ, जेड़े पहली सफ अंदर सज्जे पासे खड़े ने। इस अगली सफ विचों भी खास लोग फरमाया इन्हां ते अल्लाह दे फरिश्ते ते अल्लाह पाक खुद भी दरूद भेजदे ने खास अगली सफ दे अंदर जेड़े सज्जे पासे खड़े ने। इन्हां सज्जे पासे खड़े होण वाले लोगों का इन्ना मुकाम है, अल्लाह पाक भी इन्हां ते दरूद भेजदा, खैरो बरकत नाजल करदा, अल्लाह सलामतियां ते रहमतां बरकतां अपने फजलो करम दा नजूल फरमा देंदे ने। और अगले मुकाम ते नबी पाक अलैहि सलाम ने इबने माजा अंदर हदीस है, अल्लाह दे प्यारे नबी अलैहि सलाम ने की इरशाद फरमाया? आप फरमाते ने इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल व मलाइकातहु अलैहिम सलामु युसल्लूना अलल्लज़ीना यसलूना सुफूफ। नबी पाक ने नबूवत वाली जबान तो इरशाद फरमाया, आप फरमाते ने अल्लाह ताला बिला शुबा बिला शक अल्लाह पाक ते अल्लाह पाक दे फरिश्ते अलैहिम सलाम, अल्लाह दे फरिश्ते सफा नू मलावन वाले, जेड़े सफा नू दुरुस्त करन वाले, पहली सफ या दूसरी तीसरी अंदर खड़े ने, इस सफा अंदर खड़े ने, कदम नाल कदम कंधे नाल कंधा मिला के खड़े ने। नबी पाक अलैहि सलाम ने की फरमाया? आप फरमाते ने इन्हां पहली सफ अंदर मिलाण वाले पैर कदम ते अपने कंधे मिला के खलोण वालियां ते अल्लाह दे फरिश्ते ते अल्लाह भी दरूदो सलाम भेजदे ने। ते जेड़ा कोई अद्धा फुट दूदे तो दूर खोए उन्दे वास्ते की वईद है? नबी पाक ने उनकी मुजम्मत फरमाई है, फरमाया जदों तुसी साफ दे अंदर खड़े होवो अपने भाई दे कदम नाल कदम मिला के खड़े होवो, इन्दे कंधे दे नाल कंधा मिला के खड़े होवो। ते जेड़ा साफ अंदर कंधे नाल कंधा नहीं मिलांदा ते कदम नाल कदम नहीं मिलांदा, नबी पाक ने फरमाया इनू अल्लाह दे कोलों डर जाना चाहिदा है। ए इंदे नाल कदम नहीं मिलांदा ते अल्लाह फरमांदे ने जिन्ना चिर इंदे नाल कदम नहीं मिलाएगा मैं उन्ना चिर तेरे दिल विचों इख्तलाफ नू खत्म नहीं करांगा। साडियां लड़ाइयां झगड़े फसाद इंदा सबब की है? एक दूसरे तो सानू नफरत, इस नफरत का सबब की है? असी मस्जिद के अंदर आ के अल्लाह दे घर दे अंदर आ के अल्लाह दे कोलों नहीं डरदे, अल्लाह तो डर के नबी दी सुन्नत अमल करके अल्लाह दे घर अंदर भी खड़े होने ते कदे अपने दुश्मन दे नाल पैर नहीं लगाया। छोटी मोटी गल तवें बोल पै लड़ पै खले एक मालक खालक दे सामने ते सोच रहे इस बात नू कि यह बंदा साफ दे सज्जे पासे खड़ा होएगा तो मैं खब्बे पासे खोवांगा, मैं इंदे कदम नाल कदम मिला के नहीं खड़ा होना। ये किंदे सामने अपना ईमान पेश कर लिया जिंदे घर अंदर खड़ा है? इनू उस मालक का डर नहीं, अपने अल्लाह तो डर के दिल विचों हसद नहीं कढ़िया, बल्कि अपने उस जिंदे नाल झगड़ा थोड़ा जिहा हो गया, एवें माड़ी मोटी किसी गल तो नाराज़ हो गया, उस मालक दे घर अंदर उस बंदे दे नाल खड़ा होना पसंद नहीं किया। जिन्ना चिर उंदे वास्ते अपने दिल अंदर उल्फत पैदा नहीं करेगा इंदी नमाज अल्लाह नू परवाह ही कोई नहीं। साफ दिल जिन्हां दा जे ईमान रवेगा तो नमाज साड़ी कबूल है, जे ईमान होया ही ना फिर साड़ी नमाज अल्लाह कबूल नहीं करेगा। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया जिस बंदे दे दिल अंदर हसद आ जाए अल्लाह ईमान खारज कर देंदा है, फरमाया क्योंकि ईमान ते हसद दोवें एक दिल दे अंदर कट्ठे नहीं रह सकते। ते पैरें दे नाल हसद की वजह तो ही नहीं लगाया कि फलां जगह ते ने मैनू गाल दित्ती है, फलां जगह ते मैं इहदे नाल बोलिया सां, असीं लड़े बोले सां,
साडा झगड़ा होया इस वजह तो हसद। अल्लाह दे घर अंदर आके भी दिल साफ नहीं किया, इंदा दिल ते है ईमान तो खाली है। इन्हें नमाज पढ़ीए ते वापस चला गया है, जिवें खाली हथ घरों आया उवें ही वापस जा रहा है। सब तो पहले अपने ईमान की हिफाजत करना जरूरी है। अल्लाह पाक ने हर जगह इरशाद फरमाया, या अय्यो हल्लाजीना आमनो, अल्लाह पाक ने ईमान वालों को मुखातब किया, मोमना मुखातब किया। मोमन किनू किया जाता है? नबी पाक अलैहि सलाम ने मोमन किनू किया है? मोमन वो है जिहड़ा हक बयान करे, मोमन वो है जिहड़ा झूठ ना बोले, मोमन वो है जिहड़ा सच बोले, तो मोमन वो है जिंदे दिल अंदर अल्लाह का डर होए, तो अल्लाह के डर की वजह तो ईमान मजबूत होए, तो अल्लाह के डर की वजह तो दूसरे लोगों नाल दिल अंदर अदावत ना होए। ए मोमन है, फरमाया दिल में हसद और ईमान नहीं होता। जे नमाजा अल्लाह की बारगाह के अंदर असी कबूल करवाना चाहते हाँ, सब तो पहले अपनी इस बुराई नू खत्म करना पवेगा, अपने दिल विचों हसद नू दूर करना पवेगा। एक दूसरे वास्ते नफरत कदूरत, एक दूसरे वास्ते जिहड़ा दिल के अंदर असा हमाकत रखी, हसद ते कोड़ रखिया, असा बुगज रखिया, पहले इस नू खत्म करांगे। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, तुसी सफा नू मिलाया करो, अपने एक दूसरे नाल कदम मिला के ते कंधे नाल कंधा मिला के खड़े होवोगे, अल्लाह इस बरकत नाल तुहाडे दिलां नू आपस अंदर जोड़ देवेगा, एक दूसरे दे दिलां नू करीब कर देवेगा। ये साडी बदअमली दा नुकसान है, साडे माशरे दा इख्तलाफात, लड़ाई झगड़ा, ये साडी बदअमली है कि असां नबी दी सुन्नत ते अमल नहीं कीता, उहदी सज़ा मिलदी पई है। बाप बेटे तो दूर, बेटा बाप तो दूर, भांजा मामे तो दूर, भतीजा अपने चाचे ताए तो दूर है। इंदी असल वजह की है? असा मसीते आके भी दिल साफ करके एक दूसरे नाल खड़े नहीं हुंदे, एक दूसरे नाल कदम नहीं मिलांदे, अल्लाह दे कोलो डर के नबी दी सुन्नत समझ के नहीं मिलांदे, नबी दा हुक्म मन के नहीं मिलांदे। इंदा नुकसान इसे वजह तो है कि साडे दिलां विचों हसद दूर नहीं हुंदा, साडे दिलां विचों एक दूसरे दी नफरत खत्म नहीं होंदी। जे नफरत खत्म करना चाहते हाँ, नबी पाक ने फरमाया, तुसी सफा नू मिलाण वाले बन जाओ, कदमां नाल कदम ते कंधियां नाल कंधा मिला लवो, अल्लाह तुहाडे दिलां नू आपस अंदर जोड़ देवेगा। ते इन्हां सफा नू मिलावण वालियां ते इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल व मलाइकातहु अलैहिम सलाम युसल्लूना अलल्लज़ीना यसलूना सफूफ। अल्लाह पाक फरमांदे ने, मैं तुहाडा रब्बुल आलमीन वी ते मेरे फरिश्ते अलैहिस सलाम असी अगली साफ अंदर या जिस भी साफ अंदर जिहड़े लोग सफा नू मिलाण वाले ने असी उहनां उत्ते दरूदो सलाम भेजने आ। कितना बदबख्त हो जेड़ा अल्लाह दे दरूदो सलाम तो महरूम हो गया, जेड़ा फुट डेढ़ फुट अद्धा फुट दूर खलोंदा। ते अगले मुकाम ते नबी पाक अलैह सलाम ने बुखारी अंदर हदीस है, नबी पाक दे सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते ने, नबी पाक अलैह सलाम ने फरमाया, जदों तुसी जमात नाल नमाज अदा करते हो ते जेड़ी उच्ची आवाज़ नाल नमाज पढ़ाई जाती है, ते जदों इमाम सूरह फातिहा दे इख्तिताम ते पहुँचदा वला ज़ालीन कह दिंदा, आप फरमाते ने इन्ने बुलंद पढ़िया इमाम ने ते तुसी बुलंद आमीन किया करो, बुलंद आमीन कहो। सहाबा कहन लगे, अल्लाह दे नबी बुलंद आमीन कहन दा की मतलब है? इंदा सानू अल्लाह की सिला ता फरमाएगा? आ फरमांदे ने, जिस बंदे ने उच्ची आमीन कह दिती, इन्ने मस्जिद अंदर आमीन कहिए ते आसमाना ते अल्लाह दे फरिश्ते भी आमीन कह देंदे ने, जदों इस बंदे दी ते अल्लाह दे फरिश्तियां दी आपस दे अंदर आमीन मिल जाएगी, अल्लाह इन्हां बंदियां दे गुनाह मुआफ कर देगा। होर की चाहिए? इमाम दे पिछे उची आमीन कहना ते फरिश्तियां नालों दा मिल जाना, इस छोटी जी वजह तो साढ़े गुनाह माफ हो जान। ते कैसे हो बदकिस्मत लोग
जेड़े नबी दी इस हदीस ते सुन्नत दी मुखालफत करते ने उन्होंने अपना ही नुकसान किया, क्योंकि जेड़ा नबी दी सुन्नत दे खिलाफ चलेगा उन्दे अमाल दे अंदर नुकसान है, उन्दियां नेकियां अंदर कमी है। नबी दी हदीस दे खिलाफ चलेगा उन्दा अपना ही मान बर्बाद हो जाएगा। नबी पाक ने फरमाया जदो तुसी उच्ची आमीन कहोगे अल्लाह दे फरिश्तियां नाल आमीन दी आवाज़ मिल गई, तुसां भी कह दिता ते अल्लाह दे फरिश्तियां आमीन कह दिता, ये तुहाडे दोवां दी आवाज़ जमा हो गई। अल्लाह इस वजह तो तुहाडे गुनाहां नूं मुआफ़ कर देवेगा। ते अगले मुकाम ते अठवें नंबर ते मुसनद अहमद दे अंदर हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमांदे ने नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया फिर इस दे बाद जदों नमाज मुकम्मल होगी सलाम फिरिया नमाज मुकम्मल हो गई है, ते हुण नबी पाक की फरमांदे ने जेड़ा बंदा अपनी इसे जगह ते बैठा रहा जिथे नमाज पढ़ी है ते इन्हें कोई फजूल हरकत नहीं की, अपनी इसे ही जगह ते बैठा रहिंदा है, इसे जगह ते बैठा रहिंदा है ते अल्लाह दियां तस्बीहां पढ़दा है, अल्लाह कोलों दुआवां करदा है, इस्तिगफार करदा है, सुबहान अल्लाह अलहमदुलिल्लाह अल्लाह अकबर दियां सदावां करदा है। ये अपनी जगह ते बैठा है, किसी नाल फजूल गल नहीं करदा, उस जगह ते बैठा है। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया इस बंदे ते जेड़ा नमाज सलाम फेर के अपनी जगह ते बैठा रहिंदा है जिन्नी देर तक बैठा रहेगा अल्लाह दे फरिश्ते दे दरूदो सलाम पढ़ते रहेंगे, गल ना करे, खामोश होके बैठे ते अल्लाह नू याद करे, अल्लाह दा जिक्र दे अंदर मसरूफ हो जाए ते अल्लाह पाक दे फरिश्ते उन्नी देर तक इस बंदे ते दरूद पढ़ते ने, ते दरूद भी की पढ़ते ने, अल्लाहुम्मा गफिर लहू अल्लाहुम्मा रहम, ऐ अल्लाह इसनू मुआफ़ कर दे, दी मगफरत कर दे, अल्लाह इनू बख्श दे, अल्लाहुम्मा रहम अल्लाह इन्दे ते रहमत कर दे, अल्लाह रहम फरमा के इसनू मुआफ़ कर दे। अल्लाह दे फरिश्ते किन्नी देर तक कह रहे ने, जिन्ना चिर बंदा सलाम फिर के अपनी जगह ते बैठा रहे ते इंदा वुजू बरकरार रहे, इत्थे बैठा रहे भावें चुप करके बैठा रहे, ये अल्लाह का जिक्र नहीं कर लिया लेकिन सलाम फेर के चुप करके बैठा, तो जिन्ना चिर इत्थे बैठा अल्लाह के घर अंदर ते इंदा वुजू मुकम्मल बरकरार है, इंदा वुजू नहीं टुटदा, उन्ना चिर अल्लाह दे फरिश्ते दे वास्ते दरूद पढ़ते रहिंदे ने, दुआवां करते रहिंदे ने, कि अल्लाह इस बंदे दी मगफरत फरमा दे, अल्लाह इस दी बख्शिश फरमा दे। ते अगले मुकाम ते नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया ए इब्ने हब्बान दे अंदर हदीस है, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा असर की नमाज ते फजर की नमाज इन्हां नूं बा जमात अदा कर लैंदा है, अल्लाह असर ते फजर दी नमाज बाज मात अदा करने वालियां दे लई अल्लाह फरमांदे ने तुसा नमाज पढ़ लिए, नबी पाक ने ऐलान किया जिन्हें असर ते फजर दी नमाज बाज मात अदा की है, अल्लाह दे फरिश्ते अपना दामन फैला के अल्लाह कोलों इल्तजा कर लैने, और किस दिन वास्ते इल्तजा कर लैने, जिस दिन बंदा कबरां दे विचों उठेगा क्यामत वाला दिन होएगा, उस क्यामत वाले दिन कबरां खुलनगियां ते कबरां चो निकलेगा, इन्दे जिसम लिबास नहीं होएगा, पैर अंदर जुत्ती नहीं होएगी, एक मील दे फासले ते सूरज होएगा, जमीन सूरज दी तपश नाल तांबे दी बनी होएगी, उस दिन इंदा कोई महती नहीं होएगा, इंदी कोई मदद करने वाला नहीं होएगा, उस दिन वास्ते अल्लाह दे फरिश्ते अल्लाह दे कोलों इल्तजामा करन लग पैंदे ने। छोटा जिहा कम ते साडे लई फरिश्ते अल्लाह दे दुआवां करन, साढ़े ते दरूदो सलाम भेजन, कैसी अजमत और फजीलत। नबी पाक अलैह सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक दे फरिश्ते अल्लाह पाक को इल्तजा करते ने, इस बंदे ने असर दी नमाज बाज मात अदा की है, असर दी नमाज दी खास अहमियत क्यों है, असर दा वेला कम कार दा वक्त है, दुकानदारी ते ज़्यादा गाहकां दा वक्त है, इन्हें सब कुछ छड़ दिता, दुनिया का नुकसान पसंद कर लिया, बर्दाश्त कर लिया, इन्हें अपनी दुकान बंद की, कारोबार ठप दिता, इन्हें असर दी नमाज
नवाखी अदा की है, तो जेड़ा जान बुझ के असर की नमाज अदा नहीं करता उनके बारे नबी पाक ने की इजारे ख्याल फरमाया। आ फरमाते ने जेड़ा असर की नमाज जान बुझ के छड़ देता है उनका किन्ना को नुकसान होंदा है। नबी पाक ने मिसाल दे के इरशाद फरमाया, फरमाया किसी बंदे का उनका सब कुछ तबाह हो जाए, उनकी बीवी मर जाए, उनके बच्चे फौत हो जान, इंदा अपना घर का मकान गिर जाए, इंदा माल डंगर खत्म हो जाए, इंदा खाना खराब हो जाए। आप फरमाते ने सिर्फ इनकी कल्ली जान बाकी रह जाए, ये उदों कल्ला बंदा बड़ा ही बेचैन होएगा क्योंकि सब कुछ तबाह हो गया है। आप फरमाते ने अजे इन्ना नुकसान इस बंदे का नहीं होया जिन्ना अपना नुकसान उस बंदे ने किया जिन्हें जान बुझ के असर की नमाज छड़ी है। मामूली काम नहीं, फरमाया नमाज पढ़ो जमात नाल असर दी पढ़ो सारिया ही। नबी पाक ने फरमाया नमाजा की हिफाजत करो, नमाजा का ख्याल करो। आ फरमाते ने खास करके दरमियानी नमाज का ख्याल करो, ये जल्दी कजा होने के करीब होंगी है, ये दरमियानी नमाज असर की नमाज है। फरमाया जेड़ा असर दी ते फजर ते सुबह की नमाज नू बाजमात अदा कर लैंदा है, अल्लाह पाक दे फरिश्ते इस बंदे लई दुआवां करदे इल्तजामां करदे ने, आंदे ने ऐ अल्लाह जदों कियामत वाला दिन होएगा अल्लाह तेरा बंदा तेरी अदालत अंदर मैदान माशर अंदर पेश होएगा, ऐ अल्लाह असीं तेरे फरिश्ते तेरे कोलो इल्तजा करने आ, उस दिन अपने इस बंदे दी मगफरत फरमा दी। मामूली काम नहीं दा, फजर दी नमाज पढ़न दा बड़ा दर्जा है, असर दी नमाज जमात नाल पढ़न दा बड़ा मुकाम है। पढ़न वालियां दे हक अंदर अल्लाह दे फरिश्ते दुआ करते ने, ते अगले मुकाम ते सुनने दारमी अंदर नबी पाक दी हदीस है, हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अनहो फरमांदे ने, इन्होंने बयान किया नबी पाक अलैहि सलाम दे फरमान नू बयान करते ने, ये ते नमाज दा वक्त है, नमाजा दी फजीलत है, ते जिहड़ा बंदा अल्लाह पाक दे कुरान दे नाल प्यार करे मुहब्बत करे अल्लाह उस बंदे नू की सिला ता करेगा। कुरान पढ़न वाले दा मुकाम एक हरफ पढ़न दे नाल दस नेकियां मिलदियां ने, ते अल्लाह दस गुनाह भी मुआफ़ कर देंदा है। जेड़ा बंदा साद रज़ी अल्लाह ताला अनहो फरमांदे ने, जेड़ा बंदा सुबह दे वेले कुरान पढ़दा पढ़दा जदों कुरान मुकम्मल हो गया, जिस सुबह नूं इहदा कुरान मुकम्मल होया इस सुबह तो लैके शाम तक अल्लाह दे फरिश्ते इस बंदे वास्ते दरूद पढ़ते रहिंदे ने, दुआवां करते रहिंदे ने, अल्लाह कोल इस बंदे दे हक अंदर इल्तजा करते ने, अल्लाह इहदे ते रहमत फरमा दे, अल्लाह दी बख्शिश फरमा दे। ते जे शाम नूं जिस शाम नूं इस बंदे ने कुरान पढ़द्या पढ़द्या मुकम्मल किया, उस शाम तो लैके अगे सुबह तक अल्लाह दे फरिश्ते दरूद भेजते ने। लेकिन एक दिन के अंदर कुरान खत्म नहीं करना, नबी पाक ने फरमाया जिन्हें तीन दिन तो पहले कुरान पढ़िया उनका कुरान मुकम्मल नहीं, उन्हें कुरान सही नहीं पढ़िया, उनके कुरान पढ़न का कोई एतमाद नहीं, कोई एतबार नहीं। फरमाया तीन दिन तो बाद अपने कुरान नू मुकम्मल करया करो, पढ़ पढ़ के अल्लाह दे कुरान नू पढ़न की बदौलत दे नाल जदों कल क्यामत वाले दिन अल्लाह दे सामने बंदा खड़ोएगा, इस कुरान दे नाल जिहड़ी वफादारी की है, ये कुरान अल्लाह की अदालत अंदर पेश हो के अपने पढ़न वालियां दे हक अंदर सिफारिश करेगा। ते अगली मुस्लिम दे अंदर हदीस नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा अपने गैर हाजिर भाई यानी जिस मुकाम ते जिस चौक अंदर या जिस डेरे ते बैठा है, इत्थे ये बैठा और भी लोग बैठे ने, ते इन्हां दे अंदर कोई ऐसा बंदा मौजूद नहीं, कोई बंदा गैर हाजिर है, एक बंदा नहीं आया मौजूद नहीं, इस गैर हाजिर भाई दे बारे अंदर नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया जेड़ा आपने उस जगह ते बैठा है ये बंदा आपने गैर हाजिर भाई दे वास्ते इंदे वास्ते दुआवां करदा, उंदी तारीफ करदा, दुआवां करदा, अल्लाह दे कोलों दे हक अंदर मंगदा, ते अल्लाह पाक दे फरिश्ते इस बंदे दे सर दे करीब हो जांदे ने, आंदे ने अल्लाह ये बंदा उंदे वास्ते दुआ कर रहा जेड़ा इंदी महफिल मजलस अंदर
नहीं बैठा। अल्लाह वह गरीब है, वह परेशान है, अल्लाह उनके लिए दुआ करता जे बीमार से तंदुरुस्ती दे दे, अल्लाह वह भुखा है तो खाना पेश कर दे, अल्लाह उनकी तकलीफा परेशानियां दूर कर दे, ये उनके हक अंदर दुआ करता लैनू औलाद अता कर दे, अल्लाह इन गमां तकलीफा दूर कर दे। लेकिन जिंदे लिए दुआ की जा रही वह बंदा इतने इनके कोल मौजूद नहीं, ये गैर हाजरी अंदर ही दुआ की जाता है। अल्लाह का फरिश्ता इनके सर के करीब आके खड़ा हो जाता है, ये दुआ अपने गैर हाजिर भाई वास्ते करता है। अल्लाह का फरिश्ता इन्हें तो दरूद पढ़ के की कह रहा है, आंदा ऐ मेरे अल्लाह जिहड़ी दुआ अपने गैर हाजिर भाई वास्ते करता है, अल्लाह इनके हक अंदर तेरे तो मैं दुआ करना इनू भी अता कर दे। ये गीबत करन तो बेहतर अमल है कि जे को भाई गैर हाजिर उनका गिला नहीं, उनकी गीबत ना करो, उनके हक अंदर दुआ करो। तुसी उनके हक अंदर बोलोगे, अल्लाह के फरिश्ते तुहाडे हक अंदर दुआ करनगे। ते अगले मुकाम ते नबी पाक अलैहि सलाम ने बारहवें मुकाम ते आप दी हदीस इबने हब्बान दे अंदर है, नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, जेड़ा बंदा जदों किसी बीमार बंदे नूं पुछन जाएगा ते सुबह दे वक्त पहले हिस्से दिन अंदर जांदा है, ये बंदा बीमार नूं जाके पुछदा, उहनूं दलासा दिंदा है, उहदी जाके खिदमत कर दिंदा है ते इहनूं दलासा दिंदा है, ये बीमारी अल्लाह दूर कर देगा, इन्दे ते सबर कर, अल्लाह तेनू तंदुरुस्तियां ता कर देवेगा, ये तेरी बीमारी तेरे गुनाहों का सबब बनेगी, कफारा बनेगी, इन्दे नाल अल्लाह तेरे गुनाहों नू मिटा देवेगा, इनू हौसला देंदा, दलासा देंदा। ते 70,000 फरिश्ते इस बीमार बंदे नू पुछन वाले जान वाले बंदे वास्ते दुआ करते ने, अल्लाह तेरे बीमार बंदे नू पुछन आया ते 70,000 फरिश्ता की कह रहा है, अल्लाह अपने इस बंदे नू मुआफ कर, इन्दे ते रहमत नाजल कर। ते जे शाम नू पिछले टाइम बंदा पुछन जाए ते 70,000 फरिश्ते सारी रात दुआ करते ने। ते अगले मुकाम ते 13वें नंबर ते नबी पाक दी तरगीब दे अंदर हदीस है, प्यारे नबी अलैहि सलाम ने की फरमाया है, आप फरमाते ने जदों सुबह दा सूरज निकलदा तलू हुंदा नमूदार हुंदा है, जदों सुबह सूरज निकलदा आफताब तलू हुंदा है, उस वक्त सूरज निकलदा ते दो फरिश्ते भी नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया नमूदार हुंदे ने, एक फरिश्ता बद दुआ करदा ते दूसरा फरिश्ता दुआ करदा। बद दुआ केड़ा फरिश्ता किन्ना ली करता है, ये बद दुआ करन वाला फरिश्ता कह रहा है कि ऐ मेरे अल्लाह, ये बद दुआ करके कह रहा है, अल्लाह जेड़े लोगों नू तू हिम्मत दिती है ते तेरे राह विच खर्च नहीं कर दे, अल्लाह इन्हां नू तबाह कर दे, अल्लाह इन्हां दे माल अंदर नुकसान कर दे, घाटा पा दे। ते दूसरा फरिश्ता की कह रहा है, अल्लाह जेड़े तेरे राह दे अंदर खर्च करते ने, अल्लाह तेरा फरिश्ता उन्हां दे हक अंदर दुआ करता है, अल्लाह इन्हां दे खर्च करन दी वजह तो इन्हां नूं बेहतर बदला ते सिला ता कर दे, इन्हां दे माल अंदर भी बरकत फरमा दे ते ईमान अंदर भी बरकत पा दे। ये दरूद पढ़ लिया उन्हां लोगों ते जेड़े अल्लाह दे राह च खर्च करन वाले ने। ते आखरी बात नबी पाक अलैहि सलाम ने सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमांदे ने कि नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, जेड़ा बंदा मेरी जात उत्ते